नजर दोष और नकारात्मक ऊर्जा से बचाव के लिए जल्दी से कर ले यह आसान और अचूक उपाय। जानने से पहले है शनि देव जो भी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, उनके घर में कभी संकट न आने देना। चलो जानते हैं। शनिवार के दिन 7 लाल मिर्च, 7 लौंग और 1 मुट्ठी काले तिल, इन तीनों चीजों को लाल कपड़े में बांधकर घर में बच्चे या बड़े के सर से 7 बार उतार ले। उसके बाद इस पोटली को जलते चूल्हे या अग्नि में डाल दे। इससे सारे होने वाले नजर दोष खत्म हो जाएंगे।